ठीक है। ये वाला नया लग गया है तो ये चेंज हो। है व्हाट्सअप गाइस, तो आगे आपके लिए एक और नया वीडियो लगे बहुत दिनों के बाद। तो आज मैं जाने वाला हूँ सर्विस सेंटर, जो कि मेरे एंड्रॉइड के साथ इसका ही सर्विस करवाने जा रहा हूँ। तो बहुत सारा प्रॉब्लम आ चुका है, बहुत दिन सर्विसिंग नहीं किया, तो इसलिए आज वीडियो बनाया। टाइम भी नहीं मिला, बहुत बिजी था। तो यहाँ पे देख सकते हो इसका जो हेड लैम्प है ये कैसे हिल रहा है, ठीक है। इसे ठीक करना है। उसके बाद इसका फ्रेम भी बहुत आवाज़ कर रहा है। और गाइस ये सब देखो, ये सब लूज हो चुका है, तो ये सब भी थोड़ा सर्विसिंग करवाना है। उसके बाद गियर ऑयल और फिर इसका जो ऑयल हो, इंजन ऑयल है, वो सब चेंज। चलो देखते हैं, बहुत दिनों के बाद वीडियो बना, तो क्या बोलूँ क्या नहीं बोलूँ, आउट ऑफ माई माइंड हो रहा है, ठीक है। ओके चलो। सो गाइस यहाँ पे आप सुन सकते हो इसका आवाज़ कितना आवाज़ कर रहा है। सो गाइस देख सकते हो बारिश आ चुका है, मैं रास्ते पे रुका हूँ। क्या भाई? हाँ भाई, क्या हुआ? अरे भाई बारिश आ गया। सो गाइस फाइनली पहुँच चुके हैं सर्विस सेंटर, भीगते भीगते हुए। अभी बारिश थम गया है, मतलब रुक गया है। अभी कोई नहीं है सर्विस सेंटर में, सब खाना खाने गया है, क्योंकि लंच टाइम हो गया है, 1:30 बज चुका है। तो उन लोगों को आने के बाद ही पता चलेगा, ठीक है। चलो। तो गाइस मेरे एंड्रॉइड का बहुत ही बुरा हाल हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये सब भी टूट गया है, ये सब भी टूट गया है, ये भी चेंज करना होगा, ऐसा बोला इन लोगों ने। ये भी चेंज होगा, ये भी चेंज होगा। सो गाइस यहाँ पर देख सकते हो स्कूटी का हाल पूरा खोल दिया। आगे का पोर्शन ये भी टूट गया है, तो ये चेंज होगा। इसका भी इशू चल रहा है थोड़ा, और हेडलाइट का भी थोड़ा इशू है, ये सब हिल रहा है, क्लिप टूट गए हैं शायद। आज हेवी खर्चा होगा। ये भी चेंज होगा, ये टूट गया है, तो इसके वजह से भी थोड़ा आवाज़ आता है, ठीक है। तो इसे भी चेंज करना होगा। और ये चेंज नहीं करूँगा, यहाँ पे सिर्फ स्क्रैच है, वैसे टूटा नहीं है, तो स्क्रैच नहीं करूँगा और चेंज नहीं करूँगा, उस साइड का चेंज कर दूँगा। ये है मड गार्ड, तो आगे का टायर का, तो ये चेंज होगा और एक साइड का चेंज होगा। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो ये वाला नया लगाया है एक साइड का, ठीक है। दोनों साइड का लगाना चाहते थे, लेकिन थोड़ा महंगा हो जाएगा, तो इसलिए एक साइड का ही लगाया। इस बार नेक्स्ट टाइम लगा लूँगा दोनों साइड का। तो हेडलाइट का कुछ इशू हो रहा था, मतलब हिल रहा था, तो ये भी फिक्स करूँगा अभी। तो हेडलाइट का थोड़ा इशू है, ये देखो यहाँ पे कुछ गैप हो रहा है, तो ये गैप को ठीक करूँगा, ठीक है। लगभग काम हो चुका है, थोड़ा ही बाकी है अभी। ये फिटिंग करेगा, उसके बाद देखने के लिए बोलूँगा, और ये सब टाइट करेगा, उसके बाद हो ही गया है। देखते हैं कि बिल कितना आता है। सो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे कितना बिल आया हुआ है, 1960 रुपया बिल आया है। फाइनली सर्विसिंग हो चुका है, अभी हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। सो गाइस फाइनली घर पहुँच चुके हैं। तो अभी यहाँ पे देख सकते हो एंड्रॉइड सब कुछ ठीक कर लिया। अभी बताऊँगी किसका कितना चार्ज पड़ा, ताकि आप भी कभी चेंज करने जाओगे तो आपको भी मालूम पड़े कि किसका कितना कॉस्ट है। तो चलो दिखाते हैं कि क्या चेंज किया और किसका कितना हुआ, ठीक है। सो गाइस पहले तो इसका बताऊँगा। ये जो है पूरा फ्रेम चेंज हुआ है, साइड का पैनल जो है ये चेंज हुआ है। इसका कॉस्ट आ गया 1140 रुपया, ठीक है भैया। और फिर उसके बाद मैंने चेंज किया इसका नीचे का जो है मड गार्ड, ठीक है। ये वाला ये जो गार्ड है ये चेंज किया। इसका कॉस्ट पड़ा है 380, 1100 प्लस 380, 1140 है प्लस 380। और फिर मोबिल चेंज किया, इंजन ऑयल 380 का 390 का मोबिल चेंज किया। और उसके बाद सर्विस का 180 या 200 ऐसा कुछ लिया है सर्विस का। और फिर
और फिर हेडलाइट का भी वो हिल रहा था, दिखाया था। ठीक है, इसको भी ठीक कर लिया। इसका मतलब इसका अंदर का जो क्लिप है वो टूट गया था या खो गया था, पता नहीं, लगाया उसके लिए ऐसा 70-80 रुपीज़ कॉस्ट आया है। ठीक है, और फिर कुछ टाइट सेट किया सब करते करते टोटल आ गया मेरा 1940 विथ सर्विस चार्ज। तो इतना कॉस्ट आया है। सो इतना ही है, इतना ही हुआ है कॉस्ट। ठीक है, सो गाइस इतना ही है। तो अगर मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके, लव यू, जय हिंद, वंदे मातरम, टाटा बाय बाय गाइस।